जय श्री बटुभाई संतो। ये मेरा आप सबको आशीर्वाद है जो भी मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं। आपको ये वीडियो देखते देखते ही आपकी हर समस्या दूर हो जाए, ऐसी बाबा कृपा करें। तो संतो, आज मैं एक बहुत ही आवश्यक चीज़ लेके आया हूँ। देखिए, मैं भैरव दीक्षा, जिसकी मुझे पहले अनुमति नहीं थी, बाबा ने उस टाइम अभी नहीं कहा था, परमिशन दी थी, किंतु बाबा की परमिशन है तो मैं भैरव दीक्षा जो है आप लोगों को देने जा रहा हूँ। और आज के जो आपका बिजी आपका लाइफ है, स्टाइल है, शेड्यूल है, उस वजह से मैं ऑनलाइन भैरव दीक्षा भी दूंगा। तो जिनको भी भैरव दीक्षा लेनी है वो नीचे दिए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं, जान सकते हैं कि कब ऑनलाइन आपको भैरव दीक्षा प्राप्त होगी। अगर आप दिल से चाहते हैं, मन से चाहते हैं, आत्मा से चाहते हैं, मैं ये हमेशा कहूँगा, दिल, मन, आत्मा, इसके ऊपर कुछ नहीं है। अगर इससे आपने सब कर लिया तो उस देव को पा लिया। लेकिन अगर आपने सिर्फ किसी खेल समझ के, कोई नौटंकी समझ के, या ऐसे ही हंसी मजाक में सब कुछ समझा है, तो कृपया आप दूर रहें। यही मैं कहूँगा आपसे। आवश्यक है, क्योंकि ये भैरव दीक्षा उन लोगों के लिए है जो दिल से बाबा को मानते हैं, जो महादेव को मानते हैं, जो आत्मा से उनको फील करते हैं, जो परेशान भी हैं फिर भी उनका विश्वास देव पे अटल है, बाबा पे अटल है। ये उनके लिए भी है। और शायद इसीलिए बाबा ने मौका दिया है कि वो लोग जो दुख में है, किसी समस्या में है, वो भैरव दीक्षा में भैरव मंत्र हासिल करें और अपना जीवन की हर परेशानी को दूर करें। जय भैरव।